तो हमारा बुलडोज़र है अब तैयार सबकी हेल्प करने के लिए। ये कौन है? ये थैनोस है। अब हमारा बुलडोज़र इनकी हेल्प करने वाला है, यानी कि अब हमारा बुलडोज़र इस थैनोस की हेल्प करने वाला है। तो बुलडोज़र ने थैनोस को अपने अंदर बिठा लिया है और अब हम इसको डाल देते हैं कुएं के अंदर। तो चलो थैनोस को उठाते हैं और कुएं के अंदर डाल देते हैं। तो हमने ये थैनोस को कुएं के अंदर डाल दिया है और चलो भाई बुलडोज़र को अब आगे की तरफ लेकर चलते हैं। तो चलो चलो बुलडोज़र। ओ ये क्या है? ये तो बच्चों का खेलने का झूला है। तो चलो भाई झूले को अपने बुलडोज़र के अंदर डालते हैं और बुलडोज़र को आगे की तरफ में लेकर चलते हैं। तो चलो बुलडोज़र आगे की तरफ चलो। तो बुलडोज़र आगे की तरफ में चल रहे हैं और हमने झूले को भी कुएं में डाल दिया है। ठीक है, चलो भाई बुलडोज़र को और आगे की तरफ में लेकर चलते हैं। ये क्या है? ये तो एक स्पाइडरमैन है। ओ नो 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 नो। चलो भाई हम इस स्पाइडरमैन को भी अपने बुलडोज़र के अंदर बिठा लेते हैं। देखो भाई अब हमारा बुलडोज़र बिल्कुल तैयार है इसको भी कुएं में डालने के लिए। ठीक है, क्योंकि कुएं में पानी है और पानी से नहा लेंगे। तो भाई हमारा बुलडोज़र इनकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहा है। तो चलो भाई बुलडोज़र के अंदर इस तरबूज को भी डाल दो। ठीक है, और आगे की तरफ में इस बुलडोज़र को लेकर चलते हैं। चलो भाई इस तरबूज को भी हमने कुएं के अंदर फेंक दिया है। बुलडोज़र को आगे की तरफ ले जाने के बाद हमें पता लगा कि भाई यार यहाँ पर तो एक हल्क भी पड़ा है। तो भाई हम इस हल्क की भी हेल्प कर देते हैं क्योंकि यार ये बहुत ज़्यादा गुस्से में है। तो चलो भाई अपने बुलडोज़र अब इसको लेकर जा रहा है कुएं की तरफ। तो बुलडोज़र आप इसे कुएं में डाल सकते हो। ठीक है, तो बुलडोज़र ने इसको उठाया और कुएं में डाल दिया। ठीक है, तो चलो भाई बुलडोज़र। और ये बुलडोज़र ये क्या है? अरे यार हमारे बुलडोज़र के आगे तो एक रेड कलर का डायनासोर आ चुका है। अरे यार ये तो डायनासोर है। और भाई ये तो हमने अपने बुलडोज़र के में बिठा लिया है डायनासोर को। तो चलो भाई यार हमारा बुलडोज़र तो वैसे बहुत ज़्यादा ताकतवर है। तो चलो कोई बात नहीं, हम अपने और यार ये डायनासोर ने तो बुलडोज़र की हल्की पक्की बाहर कर दी। तो ठीक है चलो कोई बात नहीं, बुलडोज़र को कुएं में हमने फेंक दिया है। ओ चलो, और सॉरी ये यार ये तो आगे पेड़ आ गया। तो चलो बुलडोज़र को आगे की तरफ में लेकर चलते हैं। यार ये क्या है? ये तो बच्चे का खेलने का या झूलने का झूला है। तो चलो भाई हम इसे अपने बुलडोज़र के अंदर रखते हैं और चलो भाई इसको भी हम अपने कुएं के अंदर फेंक कर आते हैं। तो चलो भाई अब हमारे बुलडोज़र हम इस झूले को भी कुएं के अंदर हमने फेंक दिया है। ओ भाई अब बुलडोज़र कहाँ पर जा रहा है? चलो देखते हैं कि भाई बुलडोज़र ओ यार ये तो पेपा पिग है। तो चलो भाई पेपा पिग को भी अपने बुलडोज़र के अंदर में बिठा लेते हैं। यार बुलडोज़र तो कितना अच्छा है, सबकी हेल्प करता है। ओ नो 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 यार ये क्या है? ये तो एक एप्पल है और इसके आगे तो डायनासोर है। यार बुलडोज़र में मुझे लगता है कि बुलडोज़र इनको भी बचाएगा। अरे हाँ यार बुलडोज़र ने तो पेपा पिग और एप्पल दोनों को उठा लिया है और शायद मुझे लगता है कि इन दोनों को ये कुएं में डालने वाला है क्योंकि कुएं में पानी है और ये सब नहा लेंगे। ठीक है, तो भाई बुलडोज़र तो बहुत ज़्यादा अच्छा है हमारा। तो चलो भाई बुलडोज़र को आगे की तरफ में लेकर चलते हैं। अरे चलो बुलडोज़र, चलो चलो चलो। अरे भाई बुलडोज़र, अरे यार ये कौन है? ये तो एक मेरे ख्याल से जिराफ है। ओ नो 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 यार ये तो एक जिराफ है। तो यार ये भी मुझे लगता है कि बुलडोज़र के ऊपर बैठने की कोशिश कर रहा है। अरे हाँ भाई ये तो बुलडोज़र के ऊपर बैठ चुका है। ओ भाई बुलडोज़र यार हमारा ख़राब ना हो जाए। तो चलो देखते हैं कि कभी यार अगर हमारा बुलडोज़र ख़राब हो गया तो फिर क्या होगा। तो नो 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 चलो, तो चलो हम इस वाले जो ये जिराफ है इसको भी बुलडोज़र की मदद से कुएं के अंदर डाल देते हैं। अरे यार हमारा बुलडोज़र तो बहुत ज़्यादा ताकतवर है, ये तो सबको उठाकर मदद कर देता है। चलो चलो चलो। और यार अब हमारा बुलडोज़र चल रहा है। ओ भाई बुलडोज़र कहाँ पर जा रहा है? ओ यार ये तो एक डायनासोर है। ये तो ब्लू कलर का एक डायनासोर है। यार बुलडोज़र तो इससे लड़ाई करने की कोशिश कर रहा है। तो यार ये डायनासोर क्या कर रहा है? डायनासोर तो बुलडोज़र के ऊपर बैठ चुका है। ओ भाई और डायनासोर तो बुलडोज़र के ऊपर बैठ चुका है। और भाई अब इस डायनासोर को लगता है कि मुझे बुलडोज़र कुएं में डालने वाला है। अरे हाँ भाई मुझे तो ऐसे ही लगता है कि ये जो हमारा बुलडोज़र है डायनासोर को कुएं में ही डालने वाला है। अरे भाई चलो भाई डायनासोर को उठाकर और इसमें कुएं में डाल देते हैं। चलो चलो चलो। ओ भाई अब ये जो हमारा बुलडोज़र है ये कहाँ पर जा रहा है? लगता है कि भाई ये हमारा बुलडोज़र कहीं पर जा रहा है। ओ नो नो यार ये तो बहुत दूर जा रहा है। ये क्या है? ये तो एक अवेंजर्स का है। क्या नाम है इसका? इसका नाम है आयरन मैन। तो चलो भाई ये आयरन मैन को बहुत ज़्यादा चोट लगी हुई है, हम इसको भी अपने बुलडोज़र में बैठा लेते हैं क्योंकि यार इसको बहुत ज़्यादा चोट लगी हुई है। तो चलो भाई बुलडोज़र चलो आप। बुलडोज़र अब इसको लेकर जा रहा है कुएं की तरफ। तो कुएं में इसको भी हम डालने वाले हैं।
क्योंकि यार ये बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है और ये कुएं में जाकर नहा लेगा। ठीक है, तो चलो भाई हमने इसको कुएं में डाल दिया है। अरे यार आयरन मैन, अब आप कुएं में जाओ क्योंकि आप नहा लो वहाँ पर जाके। अरे बुलडोज़र, अब देखते हैं कि अब कौन कौन बचा है। तो चलो भाई बुलडोज़र भाई, अब हम देखते हैं कि अब बुलडोज़र आगे की तरफ में जा रहा है। चलो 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 चलो। अरे यार ये क्या है, ये तो बच्चों का खेलने का झूला है। ओ नो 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 नो, ये तो बच्चों का खेलने का झूला है। तो चलो हमने इसमें अपने बुलडोज़र को रख लिया है। तो बुलडोज़र अब आगे की तरफ में जा रहा है। अरे बुलडोज़र तो यार हमारा बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि बुलडोज़र तो यार बहुत ज़्यादा काम करता है। ओ भाई ये तो बहुत ज़्यादा ताकतवर भी है हमारा बुलडोज़र। ओ यार हमने इस झूले को कुएं में फेंक दिया। ठीक है, चलो अब बुलडोज़र आगे की तरफ में चलता है, क्योंकि अब हम और कुछ भी ढूंढना है। अरे यार ये क्या गया, चलो कोई बात नहीं। ओ बुलडोज़र तो भाई अब आगे की तरफ में जा रहा है। ओ यार ये क्या है, ये तो एक डायनासोर है। ओ भाई लगता है बुलडोज़र और डायनासोर की लड़ाई होने वाली है। अरे भाई ये ओ यार ये डायनासोर तो बुलडोज़र से लड़ाई करने की पूरी कोशिश कर रहा है। तो चलो देखते हैं कि कौन जीतता है, डायनासोर जीतता है, बुलडोज़र जीतता है। ओ भाई ये डायनासोर तो बुलडोज़र के ऊपर में बैठ चुका है। यार हमारा बुलडोज़र तो दब के मर भी सकता है। तो चलो कोई बात नहीं। चलो यार पर बुलडोज़र तो बहुत ज़्यादा ताकतवर है ये। ओ नो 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 नो, भाई देखो यार हमारा बुलडोज़र कितना ज़्यादा ताकतवर है। ओ भाई चलो बुलडोज़र पीछे की तरफ में जा रहा है और पीछे की तरफ में जाकर इसको भी लगता है कि कुएं में डाल देगा। अरे हाँ यार ये तो कुएं में डाल दिया इस वाले डायनासोर को भी, और बुलडोज़र खुद भी कुएं में जा रहा है, क्योंकि बुलडोज़र बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है और इसको नहाना होगा अब। ठीक है, तो चलो भाई बुलडोज़र अब कुएं में आ चुका है और देखो यार यहाँ पर ये किस तरीके से ये नहा रहा है, इसको बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है।